वेलकम बैक एट मास्टर कैम मिलिंग ट्यूटोरियल्स। मास्टर कैम के लास्ट वीडियो में हमने ये पार्ट क्रिएट किया था एंड इस वीडियो के अंदर अभी भी हमारे इस पार्ट के अंदर एक छोटा सा नीचे का जो बॉटम एरिया है वो बच गया है। तो आइए समझते हैं इस वीडियो में कि हम मास्टर कैम की किसी भी पार्ट के लिए सेम ज्योमेट्री के लिए सेकेंड सेटअप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं या कहें कि सेकेंड सेटअप किस तरीके से बना सकते हैं। सो इस वीडियो में आप सेकेंड सेटअप समझने वाले हैं कि सेकेंड सेटअप किस तरीके से हम क्रिएट कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन। सेकेंड सेटअप क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें जाना है प्लेन में एंड प्लेन में जाने से पहले हमें टूल पाथ पर आना है। टूल पाथ पर हमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद एडिट सिलेक्टेड ऑपरेशन करना है। एडिट सिलेक्टेड ऑपरेशन के अंदर चेंज एनसी फाइल नेम, ये हमारा जो मास्टर कैम ट्यूटोरियल 3 था इसी जगह हम लिख देंगे पहले सेटअप 1, ताकि जो हमारे पहले सेटअप के लिए जो भी पार्ट्स हैं उसमें सभी के लिए फर्स्ट सेटअप लिखा है। अब हमें यदि नया सेटअप क्रिएट करना है तो उसको कैसे क्रिएट करते हैं, इसके लिए हम मशीन ग्रुप पर आएंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद अब हमें आ जाना है ग्रुप्स में। ग्रुप्स में आने के बाद अब हमें क्लिक करना है न्यू टूल पाथ ग्रुप। न्यू टूल पाथ ग्रुप पे हमें जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे लिए एक नया सेटअप क्रिएट हो जाता है। फिर से यदि हम इसका नेम चेंज करना चाहते हैं तो इस पर आकर के एडिट करके चेंज एनसी नेम पर क्लिक करने के बाद हम इसका नेम चेंज भी कर सकते हैं। सेटअप #2। तो अब जो भी आपका प्रोग्राम है वो डिटेल में जब लिखा आएगा तो इसके आगे लिखा आएगा सेकेंड सेटअप। आप इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं कि सेकेंड सेटअप है तो मतलब टूल पाथ ग्रुप 2। तो इस तरीके से हमने सेकेंड सेटअप का ये जो डिटेल है वो बना लिया है। अब समझते हैं कि हम कोई भी इसके लिए अब नया हमें प्लेन क्रिएट करना पड़ेगा। तो आइए समझते हैं कि इसके लिए नया प्लेन कैसे क्रिएट करते हैं। इसके लिए हमें जाना प्लेन में। प्लेन टैब में जाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन रहता है प्लस का, क्रिएट ए न्यू प्लेन। न्यू प्लेन में हमें यहाँ पर प्लस का जो सिंबल रहता है उस पर क्लिक करना है। इसमें यहाँ पर रहता है फ्रॉम ज्योमेट्री। फ्रॉम ज्योमेट्री पर क्लिक करना है। फ्रॉम ज्योमेट्री पर क्लिक करने के बाद अब हमें इस पर क्लिक कर देना है, यहाँ से जहाँ से हमें ऑफसेट लेना है। तो हम इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे एंड सेकेंड लाइन को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही हमने दो लाइन्स को सिलेक्ट किया है, जैसा आप देख पा रहे हैं हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ पर दिखाने लग गया है कि किस तरीके से हमने पहली लाइन ये सिलेक्ट की एंड सेकेंड लाइन। तो आप यदि ऐसा ही रखना चाहते हो तो ऐसा रख सकते हो, अदरवाइज यदि इनके सभी एक्सेस को चेंज करना चाहते हो तो चेंज भी कर सकते हैं। बट अभी मुझे इसी टाइप में चाहिए एंड ओके पर क्लिक कर लूँगा। सो जेंटलमैन, जैसे ही मैंने ओके पर क्लिक किया है तो हमारे सामने ये पार्ट इस तरीके से आ चुका है। इसके बाद जो हमें अगला प्रोसेस करना है वो ये है कि जेड के अंदर हमें कुछ लेंथ ले लेना है। यदि मैं ऊपर लेता हूँ तो ज़्यादा ऊपर चला जाएगा। जेड के अंदर लेंथ लेने का पहले तो ये समझ लेते हैं क्या मेन मकसद है। जेड के अंदर लेंथ लेने का मेन मकसद ये है कि हमारा जो पार्ट है ये ओरिजिनल, इसकी थिकनेस जो थी वो 3 mm थी। तो मैं क्या करूँगा, इसे जेड में प्लस माइनस ले लूँगा 3 mm तक, अर्थात जो 3 mm का पीस है वो अलग एरिया रहेगा एंड बाकी के एरिया पर अलग हो जाएगा। आइए समझते हैं डिटेल में किस तरीके से। एंड अब जैसे ही मैं इस पर ओके क्लिक करता हूँ तो हमारा एक सामने एक नया का नया प्लेन जनरेट हो गया। अब मैं यदि इसमें आइसोमेट्रिक पर क्लिक करता हूँ तो जैसा आप देख पा रहे हैं हमारा जो प्लेन का जो तरीका है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अब हमें इसमें मशीनिंग करना है। मशीनिंग करने के लिए फिर से मैं जाऊँगा फेस मिलिंग ऑपरेशन पर। मुझे एक्स्ट्रा मटेरियल रिमूव करना है तो फेसिंग ऑपरेशन पे जाऊंगा। ओके, टूल सिलेक्शन कर लेना है। अभी मैं टूल सिलेक्शन करना मुझे 50 mm का एंड मिल। तो फिल्टर में चला जाऊंगा। फिल्टर में जाने के बाद फिल्टर में जाना है एंड मुझे लेना है 50 mm का टूल। ओके, तो मैंने ले लिया 50 mm का शोल्डर एंड मिल। यहाँ पे दे दिया मैंने फीड थोड़ा सा, यहाँ पे रख दिया मैंने स्पेंडल स्पीड और यहाँ पे लिख दिया मैंने सेकेंड सेटअप
फेसिंग, ध्यान रहे कमेंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो हम आ जाता है कटिंग पैरामीटर में। कटिंग पैरामीटर हम ले लेते हैं जिग जैग। सारे पैरामीटर में कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। यदि आपने फेसिंग का प्रोग्राम नहीं देखा है तो डिटेल में मैं आपको दिखा सकता हूँ, लास्ट वीडियो में हमने ऑलरेडी बना करके सेव करके रखा हुआ। अब यहाँ पे हमें ध्यान देने वाली ये चीज़ है, टॉप ऑफ स्टॉक सिलेक्शन कर लेना है कि आपका स्टॉक का जो है टॉप पोर्शन कौन सा रहेगा। मेनली मैं यहाँ पर चाहूँ तो 3.0 लिख के भी कर सकता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैंने लास्ट टाइम जो वर्क पीस था वो 3 mm का चाहिए और उसके लिए एक्स्ट्रा स्टॉक था वो 3 mm है। तो मैं 3 mm पहले से कटिंग करना स्टार्ट होगा एंड लास्ट तक कटिंग करेगा एंड फाइनली ओके। तो विद इन ए लिमिटेड टाइम हमारा प्रोग्राम जो है बन चुका है एंड इस तरीके से हमारा 3 mm का मटेरियल कट करते हुए ये पीस बन जाएगा। तो आपको मैं दिखाने वाला हूँ इसके अंदर कि किस तरीके से मेरा ये फाइनल पीस रेडी होगा इन 3D व्यू। थ्री डी पेज ओपन होने में थोड़ा सा समय लेता है क्योंकि एक नया सा विंडो ओपन होना रहता है। एंड नाउ प्ले। इसमें अप्रॉक्स 13 मिनट का टाइम दिखा रहा है क्योंकि हमने डेप्थ ऑफ कट है वो 0.2 ले रखा है। आप नॉर्मली फेसिंग के अंदर 0.5 तक का डेप्थ पॉइंट वैसे 1 mm तक डेप्थ ऑफ कट ले सकता है, लेकिन 0.5 का मटेरियल इजीली कट कर सकता है ये। तो सेकेंड सेटअप में हम क्या करने वाले थे कि हमारा जो एक्स्ट्रा मटेरियल है वो हम रिमूव करते हैं इस तरीके से। तो हमारा जो 3 mm का जो मेन पार्ट की थिकनेस थी वो बच जाएगा एंड एक्स्ट्रा मटेरियल है ऊपर से वो रिमूव हो जाएगा। सो थैंक यू वेरी मच। आई विश आप समझ गए होंगे कि किसी भी पार्ट के लिए सेकेंड सेटअप किस तरीके से क्रिएट करते हैं, नया प्लेन किस तरीके से क्रिएट करते हैं।